So did you enjoy Dhoni's batting? Yeah, he made a 6, he made a 4. It was really beautiful to watch. ब्यूटीफुल टू वॉच IQ G9 भी था, मगर अब इससे भी ज्यादा ब्यूटीफुल टू वॉच IQ G9 X है और इसकी प्राइसिंग भी IQ G9 से बहुत कम रहने वाली है। तो सब कुछ बताऊंगा, लेकिन पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बात करें IQ G9 X की परफॉर्मेंस की, तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 6 Gen 1 का प्रोसेसर मिलता है, जो कि थोड़ा IQ G9 से कम है, लेकिन इसमें IQ G9 से काफी बड़ी बैटरी दी गई है, जो कि 6000 mAh है और इसमें 6.72 इंच की बिग LCD डिस्प्ले मिलती है, जो कि 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। और IQ G9 में आपको सिर्फ IP54 की रेटिंग मिलती थी, लेकिन वही अब आपको IQ G9 X में IP64 की रेटिंग मिलती है और ये फोन 50+2 मेगापिक्सल के कॉम्बिनेशन के साथ आता है और इसके सेल्फी कैमरा भी 8 मेगापिक्सल का दिया हुआ है और इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर्स भी मिलते हैं। और आपको तो बताइए कि IQ ज्यादातर गेमर्स के ऊपर फोकस करता है। और अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की। ये फोन आपको अराउंड 15,000 का मिलेगा।